हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आपसे बात करूंगा कोडी स्टार सिरप के बारे में जो मैनकाइंड का प्रोडक्ट है। फ्रेंड्स, इसके कंपोजिशन के बारे में हम पहले बात कर लेते हैं कि कोडी स्टार में नंबर 1 जो साल्ट है वो है कोडीन फास्फेट और नंबर 2 जो है वो क्लोरफेनामाइन मैलिएट। ये दो दवाएं हैं। कोडीन फास्फेट आमतौर से पेन वगैरह जैसी कंडीशन को कम करता है। इसी तरीके से अगर क्लोरफेनामाइन मैलिएट की बात करें तो ये डिकंजेस्टेंट के तौर पर इसका इस्तेमाल किया जाता है। फ्रेंड, कोडी स्टार सिरप आज बहुत ज़्यादा बिकने वाला सिरप है। बहुत ज़्यादा अगर कफ फार्मूले की हम बात करें, खांसी की बात करें तो उसमें ये अनप्रोडक्टिव यानी ड्राई कफ में इसका इस्तेमाल किया जाता है। सूखी खांसी जो होती है उसमें इसका इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, इसके हम डोज के बारे में बात कर लेते हैं कि इसका डोज क्या होता है। अगर हम देखते हैं इसका कंपोजिशन तो इसके 5 ml में 10 मिलीग्राम कोडीन फास्फेट है एंड 4 मिलीग्राम क्लोरफेनामाइन मैलिएट है। तो दोस्तों, क्लोरफेनामाइन मैलिएट का जो डोज है, एडल्ट डोज, वो 4 मिलीग्राम और कोडीन फास्फेट 10 मिलीग्राम 6 आवरली। तो हम इस सिरप का इस्तेमाल जो करते हैं वो 10 to 15 ml हम इसको दिन में 2 से 3 बार इसका डॉक्टर से इसका इस्तेमाल कराते हैं। जो इसका डोज है वो 10 to 15 ml दिन BD/RTDS इसका इस्तेमाल एज़ पर योर कंडीशन एज डिपेंड्स ऑन द कंडीशन ऑफ द पेशेंट। डॉक्टर्स के सलाह के बाद, डॉक्टर की एडवाइस के बगैर आपको इस सिरप का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना है, क्योंकि इस सिरप के इस्तेमाल से आपको नींद आ सकती है, थोड़ा सा सुस्ती आ सकती है। इसलिए विदाउट मेडिकल एडवाइस आपको इस सिरप का इस्तेमाल नहीं करना है। दोस्तों, हम बात कर लेते हैं कि कोडीन फास्फेट या कोडी स्टार सिरप को किन कंडीशन में आप इस्तेमाल नहीं करें। अगर आपको लिवर डिजीज़ है, इसी तरीके से अगर रिस्पायरेटरी डिप्रेशन है, सांस लेने में दिक्कत है, या कोई सांस की नली में कोई रुकावट है, इसी तरीके से किसी को अस्थमा है, कन्वल्जन है, या किसी को सर में चोट है, कोमा है, या किसी इंट्राक्रैनियल प्रेशर बढ़ा हुआ है, तो ऐसी कंडीशन में आपको कोडी स्टार सिरप को या कोडीन फास्फेट को अवॉइड करना है, या इसके इस्तेमाल से पहले आपको अपने डॉक्टर से कंसल्ट कर लेना है। फ्रेंड्स, अगर आप इस सिरप को नॉर्मल डोज में, जो इसका डोज है उसमें इस्तेमाल करेंगे तो ये कफ के लिए बहुत ही अच्छा फार्मूला है और बहुत ही अच्छी दवा है। लेकिन अगर आप इस सिरप का ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे, उसके डोज से ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे, तो आपको थोड़ा बहुत साइड इफ़ेक्ट आ सकता है और आपको ये नुकसान या तकलीफ दे सकता है। दोस्तों, ये रही जानकारी कोडी स्टार सिरप के बारे में। अगर ये जानकारी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। थैंक्स लॉट, थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।